नमस्कार, आपका स्वागत है दस्तक न्यूज के व्हाट्सएप बुलेटिन में। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। जिस तरह से कोरोना से बचाव के लिए देश भर में पुलिस के डंडा चलाते हुए वीडियो वायरल हो रहे हैं, ऐसे में उज्जैन से अच्छी खबर है। यहाँ पुलिस डंडे चलाने की जगह गरीबों की मदद के लिए सामने आई है। जी हाँ, पुलिस अब उन जगहों का सर्वे कर रही है जो लोग मजदूरी कर अपना रोज का पेट भरते थे। ऐसे में पुलिस उन लोगों के लिए भोजन के पैकेट मुहैया करा रही है और उन लोगों को जगह जगह जाकर पूछ रही है कि आपको कोई तकलीफ तो नहीं। पुलिस के इस प्रयास से गरीबों को बहुत राहत मिली है। कोरोना से एमपी में तीसरी मौत के बाद अब प्रशासन की चिंताएं बढ़ती जा रही है। ऐसे में लोगों को बचाने के लिए मास्क और सैनिटाइजर के साथ घरों से बेवजह बाहर न निकले और 1 मीटर की दूरी में रहने के सख्त निर्देश जारी किए हैं। साथ ही पीड़ित के घर से बाहर के 5 किलोमीटर की परिधि को भी बफर जोन घोषित किया गया है। इस क्षेत्र के रहवासियों की रैंडम जाँच की जाएगी। चिन्हित एरिया को नगर निगम सैनिटाइज किया जाएगा। 3 दिन पहले जब अंबर कॉलोनी के निवासी 38 वर्षीय युवक संतोष की सर्दी खांसी के चलते माधव अस्पताल में मौत हो गई थी, जिसके बाद उसके नमूने लेकर जांच हेतु लैब में भेजे गए, जहां आज उसकी कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट आई है। युवक 5 दिन पहले नीमच गया था। यहां राजस्थान के लोगों की पार्टी में शामिल हुआ था। वहां से लौटने के बाद तबीयत खराब हो गई थी। उज्जैन जिले में कोरोना से अब तक 5 मामले सामने आ गए हैं, जिनमें 2 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। फिलहाल अंबर कॉलोनी को पूरी तरह से सील कर दिया गया है। और भी खबरें पढ़ने और देखने के लिए लॉग ऑन करें दस्तकन्यूज.com।